आई एम रियली श्योर कि 99% लोग ये वीडियो अपने मोबाइल फोन में देख रहे हैं। आज हर हाथ में मोबाइल फोन है। जब मोबाइल फोन्स खराब हो जाते हैं तो इनको रिपेयर करने के लिए जरूरत पड़ती है मोबाइल टेक्नीशियंस की। तो एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट आपको ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है इतनी बड़ी मार्केट को कैप्चर करने की। आज ही ज्वाइन करिए एडवांस मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स, जिसमें आपको माइक्रो लेवल से लेकर एडवांस मोबाइल रिपेयरिंग सिखाई जाएगी। इसमें लेटेस्ट टॉपिक्स जैसे फेस आईडी, सीपीयू स्वैपिंग, डबल डेकर, ईएमएमसी रीप्रोग्रामिंग, ऑल टाइप आईसी वर्क, डेड फोन रिपेयर करना, ऐसे कई टॉपिक्स पे आपको रिपेयरिंग सिखाई जाएगी। एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट के ट्रेनर्स 15+ ईयर्स एक्सपीरियंस्ड हैं और साथ ही टेक्निकल एक्सपर्ट्स हैं, यानी कि सर्विस सेंटर्स में वो काम कर चुके हैं। यही ट्रेनर्स आपको लेटेस्ट मशीन्स पे जैसे कि ओसीए मशीन, सीआरओ मशीन, ओवन मशीन, ऐसी कई मशीन्स पे आपको प्रैक्टिकली ट्रेनिंग देंगे। जब तक आप खुद से मोबाइल फोन रिपेयर नहीं कर लेते, तब तक आपको हमारे ट्रेनर्स ट्रेनिंग देते रहेंगे, जिसमें आपको सॉफ्टवेयर हार्डवेयर के साथ साथ मोबाइल की छोटी से छोटी प्रॉब्लम को रिपेयर करना प्रैक्टिकली सिखाया जाएगा। तो क्या आप भी मोबाइल एक्सपर्ट बनना चाहते हैं? सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? दिए हुए नंबर पे कॉल करके अपना डेमो क्लास बुक करें और पाएं एक्साइटेड ऑफर्स। थैंक यू।